Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Shri Gurudev ki Jai. So, today, we came here in the local house of Shama Didi Prigi, and Prima Vatidi. And Dutch me or English me? Dutch. So English samasthe na? Dutch lang sa wala samasthe. Dutch. So is it English samasthe lete na? Ha, sab pandit hai. Kya karenge? English or? Ha, English se bolo. Mere ko samjhe nahi. So we came here in a wonderful program. Today we did a wonderful yagya, a very auspicious. This is not a normal yagya, what we have performed today, but we see that from the karmakanda part, many pandits are very specialized in doing yagyas. Very long abroad yagyas where all the devi devatas is also worshipped. And finally, always Vishnu is worshipped. So this custom is going on, but this yagya what we perform today is very auspicious because this is directly contact with Vrajadham. Vrajadham is the abode of Sri Krishna. And in this abode, there is only place for the true devotees who are totally surrendered unto his lotus feet. Where all the other worshippers for other Devi Devatas has a different destination in Swargalok. And that is a total other destination than where Bhagwan is situated. Bhagwan has got his own kingdom. And all the Devi Devatas has got his own place. Where in this Brahmanda, in this universe, they have this place. But Lord's above is totally beyond this universe and is in the spiritual atmosphere. And from His mercy, we got this wonderful existence. So, the offering what we did today is totally under the guidance of the Vaishnavas, and it is done to the lotus feet of Radha Krishna, because they are the source of everything. So, question arise, why we are doing actually yagya in this Kali Yuga? Because the scripture is telling different things also. It is saying that kritaya dadhatu vishnum tritaya yujatu makai dvapar pari archanam kalo tat hari kirtanat. It is said that we have four yugas: Satya, Treta, Dwapar, Kali. And every yuga we have some special sadhana to perform if you want to achieve the lotus feet of the Lord. So it is said on the Satya Yuga, the rishis were totally into meditation, very long meditation. But that meditation could not be performed perfectly in the age of Treta Yuga, because the mind was already a little bit flickering. It was not more, they couldn't concentrate as in the time of Satya Yuga. So that's why the Lord arranged to do yagyas, like actually we did, but not actually like this. Very, very, how do you call it? Elaborate yagyas, where actually the great kings could do the perfect way as it was written in the Shastras, how to do pujas, yagyas. And many paraphernalias and Lakshmi and everything was a big investment, a big festival was that. Like we have now festivals, events for DJs, many preparation is there. That was the event actually. In Treta Yuga, where so many organizations has to come together to perform this yagya. The same way, but we don't do yagya anymore, we go to parties. So, and in
Dwapar Yuga, all the devotees were busy to doing devotional service unto the deities, murtis. And in Kali Yuga, it is said that Hari Kirtana, we do a special yagya. And this yagya is performed not actually by what we actually did, but we are doing Sarkirtan yagya, means the chanting of the holy name of the Lord, yeah, in a way with all the devotees together. Sankirtan. Kirtan is doing alone, but Sankirtan is together. So it is said that why this kind of arrangement is there is due to our own condition. We cannot perform actually the perfect yagya in this Kali Yuga. We cannot do that. We cannot do that in a way that we can ask mercy to purify ourselves, or maybe to have some wishes to be fulfilled. But it is actually not by doing only yagya we cannot achieve the Lord's lotus feet. Let it be clear. If you only do yagya and we want the lotus feet, because if you do want other things, then we can do yagya. But if you want to achieve Lord's lotus feet, then with yagya you cannot come there. Only by sankirtan yagya, only by reciting his name, japa, kirtan, we can have access to him. Why? It is also said in the scripture, kalar dosha nidhi rajan asti ek mahan gun kritanat eva krishnasya mukta sanga param vrachit. This is said clearly that in this Kali Yuga there are many faults, dosa rajan. It is many faults are there. And what is the big fault what we are making? Krishna bhule se jiva anadhir bahir muka. Ata eva maya tara samsara dukha. The biggest fault what we actually did is that we forgot the Lord. In our daily life, we are forgetting him. The one who is giving us everything, he's the proprietor, he's the everything, maintainer of us. But we are forgetting him. Every day we have to be reminded by the sadhus or by Vaishnavas that the Lord is our original father. Because of forgetting him, we are committing many faults. And that's why it is said, is asti hek mahangun. Although there are so many faults in this Kali Yuga, there is one, only one solution. Ik mahangun. Very strong one. And that is, what is the second part saying? Kritanat eva krishnasya. That we have to perform kirtan, but it is also said, whose kirtan? Krishnasya, of Krishna. And it is said, mukta sanga. We can be delivered from this samsara, from this world. And what we can achieve? Param vrajet, the highest abode of vraja. So very clearly, the scriptures are explaining what is the process, what is the sadhana, and why we are doing japa, why we are emphasizing on doing kirtan, the chanting of the Mahamantra, because it is stated in the scripture. It is not because, oh, someone has just figured it out and that is the new style of doing bhajan. No. That is truly evidence in the scriptures, what it said. What is the formula for the people who are taking birth in this Kali Yuga? And if we want to make our life successful, if we want to have very auspicious life, like we all desire, then there is no other way. Shrama eva kevalam, harinam, harinam, harinam eva kevalam, kalo naast eva katraniyataha. There is no other way than to chant this holy name. So we are like Vaishnavas trying to, because, but there is one thing that we have to take also in for seriously. We are living as Grihastha, Grihastha Ashram. We are entering this Grihastha Ashram and where there are many responsibilities also. And our chanting of the holy name is not so powerful as it should be because we are doing nam aparat. You see, don't think if you only chant the holy names that we, because when we take birth we have many rinis, means debts, unto our parents, unto many people we have debts. Although it's not with transaction with money, but if someone is doing something for you and you are not giving that back, then you have a debt, let's say.
like your mother. The scripture say, the seva, what the mother is doing for his child, we can never pay back. Never. But what to speak about mother? The seva, what the demigods are doing for us to maintain this world, we cannot never pay back. So when we enter in Grihastha life, we are actually exploring this Dharti Mata. We are taking everything. This house is built from the bricks which is given by Dharti Mata. We have taken this and we are living in it. And when we are doing that, we are taking something. But then we have to give also something back. We have to offer something back. We cannot offer it back. We cannot pay our debts back. But it is a thing of gratitude. Vardering. Gratitude. That we are doing this. Because it's a responsibility also. Nanda Maharaj was showing this. Although he was the father of Krishna, he was always inviting sadhus, giving him great respect. The father of Krishna. Can you imagine? But he was emphasizing how important it was to invite sadhus, to do yajna, and to offer and do seva for a sadhu. Give them some, ask them what they need, and try to help them in their mission. Try to take care. That's why they call Maharaj. They are not Raj, they are not king, but Maharaj, more greater than the kings. That's why we see also that Dasarath Maharaj, who was always under the guidance of his guru, Vishwamitra. He was Vishwamitra was Maharaj. Dasarath was Raj actually. But the sadhus were Maharaj. That's why we gave so much respect to a sadhu. Greater respect than a king we have to give to a sadhu. Because they are our well-wishers. Our truly well-wishers. Who are coming to help us. Although we are totally lost in this material world, we don't know who is our real father. We are thinking that everyone now, this birth, this is my mother, this is my father, next birth we will think, this is my mother, this is my child, this is there. But we are only travelers, and every time we are taking new births and creating family members and taking distance. But we don't know what our true, real family is. We don't know that. That's why a sadhu is coming, performing yajnas. But the most important what he can give is harikata and also sankirtan yajna. That is the most powerful thing what we can hear today and do today. That's why Maharaj is sitting there in an asana, because he is restless, he wants to give more. This yajna was just maybe 1.5 hour yajna we did. But it was actually this yajna what he's gonna do now is the most powerful yajna what he can give. So that's why I'm very happy that you all came, although there's not very much space, but everyone is very humble and taking their space. We are together like a big family and hearing on the guidance of Maharaj to try to purify yourself. And thank you all. గురువే గౌరవచంద్రాధికాయ తదాలియే కృష్ణాయ కృష్ణ భక్తాయ తద్భక్తాయ నమో నమః హరి కృష్ణ ఆప్ లోగ్ భీ సబ్ కోషిష్ కర్నా సీఖనే కే లియే ఠీక్ హై జో హరి కథా సున్ రహే హో హమ్ దునియా మే బహుత్ సారి బాత్ బోల్తే హై లేకిన్ భాగవత్ మే బతాయా జిస్ జీవా సే భగవాన్ కా నామ్ నహీ నికల్తా लेकिन सारा दुई इधर उधर का बात बोलते हैं। भागवत में बताया जीवा दालतोरी का एव सुता नचो उपगायंती उरुगायगता, मतलब जिस जीवा से हम भगवान के नाम नहीं बोलते हैं, ठाकुर की कथा नहीं बोलते हैं और दिन भर टट्टर टट्टर मेढ़े जैसे बोलते हैं, देखना बरसात का समय में मेढ़े का टट्टर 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 बोलता रहता है, इतने में जो सर्प है उसका आहार मेढ़े। अभी सर्प सोचता है हमें आहार ढूंढने का जरूरत नहीं, मेरा आहार मेरे को ही बुला रहे हैं। वो धीरे धीरे ये काल सर्प धीरे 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 आकर पकड़ लेता है, अब मेरे को खा लेता है। तो उसी तरह अगर हम जिह्वा में कृष्ण कीर्तन नहीं करेंगे, अगर दुनिया की इधर उधर बात बोलेंगे ना, ये काल रूपी सर्प एक दिन आकर हम निकल जाएगा। इसलिए ये जिह्वा भगवान राम कहते हैं अयोध्या वासियों को, बोले साधन धा मोमोक्ष कार्य द्वारा पाई न जे परलोक सवारा।
भगवान राम अयोध्या वासियों को समझा रहे, बोले हे अयोध्या वासियों, ये मानव शरीर नहीं साधन धाम। मतलब क्या, ये 84 लाख जन्म में भगवान एक ही जो जीवा दिया है जिसमें राम राम और कृष्ण कृष्ण बोल सकते हैं, और किसी जीवा में कोई राम राम कृष्ण कृष्ण नहीं बोल सकते हैं। इसलिए मानव शरीर नहीं ये साधन का एक धाम स्वरूप है। लेकिन ये पाई न जई पर लोक सवारा, लेकिन ये मानव शरीर पा करके जो पर लोग को सुधारा नहीं, उसको दूसरे लाइन में कहते हैं फिर तो सर पटकते रहोगे, फिर भगवान ये मानव शरीर नहीं देंगे, फिर वो 84 लाख जन्म में जाना पड़ेगा तुम्हें, फिर सिर पीटते रह जाओगे और ये मानव शरीर प्रभु तुम्हें नहीं देंगे दोबारा। ये भगवान राम अयोध्या वासियों को समझा रहे। इसलिए एक ही जीवा मिला जिस जीवा से हम भगवान की कीर्तन कर सकते हैं। इसलिए ये जीवा से क्या करनी चाहिए, कृष्ण कीर्तन और भगवान की कथा सुनानी चाहिए। जैसे विजय है ना, अगर ऐसे आप लोग एक एक अगर विजय हो जाओगे ना अगर आप लोग एक एक विजय हो जाओगे ना पूरा हलान होली लैंड हो जाएगा आपके साथ। इसलिए इसलिए हलान नहीं पूरा होली लैंड हो जाएगा है। इसलिए महाप्रभु का भविष्यवाणी है, हैं एक दिन ऐसे दिन आएगा संपूर्ण पृथ्वी का लोग कृष्ण भक्ति में झूम उठेंगे, सबके सब भगवान की कीर्तन करते हुए प्रभु का नाम करते हुए बड़े आनंद उपलब्ध करेंगे है। इसलिए आप लोग, हम चाहते हैं आप लोग सब लोग एक एक विजय बन जाओ, एक एक आप लोग विजय बन जाओ, एक एक विजय बन करके ठीक है ना। केवल ऐसे नहीं, आते समय हाथ में एक नोटबुक लाया करो, ठीक है ना, एक एक नोटबुक, जैसे तक कोई बेटी एक नोटबुक लाएगी हाँ, ये कथा भी हम बैठी करके नोट करती हैं, ठीक है ना, तुम भी क्या करके। इसलिए एक एक, एक, एक नोटबुक लाओ और सारी कथा को क्या करो, सारी कथा को नोट करो और अपनी अड़ोसी पड़ोसियों को भी भगवान की कथा सुनाओ। इसलिए महाप्रभु कहते हैं जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, अमार आज्ञाए गुरु हरिया तारा देश। जिसको देखो इधर उधर की बात मत करो, तुम्हारे घर में क्या खाना बना था है, तुम्हारे बेटा क्या कर रहे थे, बेटी क्या कर रही, बोले भैया ये तो जिंदगी भर के लिए रिजर्व है। भगवान राम कहते हैं बताओ कौन सा जीवन में तुम ये सब काम नहीं किया। मानव शरीर पाने से पहले जो 84 लाख जीवन में मिला वो हर जीवन में तो यही किया, खाए पिए बच्चे जन्म दिया मर गए, और क्या किया बता, खाए पिए नौकरी किया चाकरी किया 2-4 बच्चे जन्म दिए मर गए, और क्या किया जिंदगी में। अगर इसी जीवन में पा करके वही फिर दुनिया की बात की करोगे फिर जीवन भर मानव शरीर का क्या महत्व रह गया। इसलिए महाप्रभु कहते हैं जिसको देखो क्या बोलो, जिसको देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, उसको भगवान की कथा सुनाओ। भगवान की आज तुमने ठाकुर का कौन सा भागवत का कौन सा अध्याय पढ़े हो, आज कितने हरिनाम किए हो, ठाकुर को कैसे सेवा किए हो, सत्संग में कहीं गया कि नहीं, भगवान की बात सुनाओ और भगवान की कथा में आनंद है और दुनिया की कथा में आनंद नहीं। कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई धन से दुखी, कोई बीवी से दुखी, कोई बॉयफ्रेंड से दुखी, कोई गर्लफ्रेंड से दुखी, कोई परिवार से दुखी, कोई माँ से दुखी, कोई बाप से दुखी, दुनिया की बात करोगे ना दुखी दुखी है, लेकिन अगर भगवान की चर्चा करोगे भगवान की कथा बोलोगे वो आनंद ही आनंद है भगवान की कथा में, ठीक है ना। इसलिए हर व्यक्ति कथा सुनो लिखो और जाकर के अपना अड़ोसी पड़ोसी परिवार को भगवान की कथा सुनाओ और भगवान के सबको भगवान की भक्त बनाओ, ठीक है। मंचा कल्प त्रिभुष्ट कृपा सिंधु व्यय चपरितानम पावनभ्यो विष्णुभ्यो नमः। I offer my most humble dhanvat pranam to my beloved Srila Gurudev, Srila Vishnu, Vishwapada, Sruti Special Bhaktivedanta, Sarang Goswami Maharaj. Secondly, I offer my most humble dhanvat pranam to our whole group of Guru Varga. And third, I offer my most humble dhanvat pranam to all the assembled devotees and guests headed by Bhaktivedanta Sridhar Maharaj. Maharaj has asked me to speak 2 minutes, so I'll keep it very short. In the Ramayana, when Guru, when he came to free Ram and Lakshman from the Nagpash, when he first saw this sight, he was thinking, how is this possible? He is my Prabhu and he is bound by this Nagpash. I cannot understand this. So then afterwards, he went to Shivji to ask about this incident. And Shivji saw him and he said to Parvati, look, the king of the eagles, Guruji, is coming. He has some doubt in his mind, but I will not clarify this doubt. I will send him to Kakbushundi.
So Guruji came, he pronounced to Shivji, and Shivji said, Guruji, I know why you came to me, but now I'm a little bit busy, I'm going outside. You have to go to the Himalayas, to Kagbashundi. Then when Guruji left, Bharati Devi was asking Shivji, but why did you send him to Kagbashundi? You can also tell him about his doubt. And then Shivji said, oh my dear Bharati, for two reasons I sent him to Kagbashundi. The first one is, only a bird can understand another bird. And the second is, because he had a little bit ego that I am the Vahan, the carrier of Vishnu, and he was the king of the eagles, so we have to break this ego. So Kagbashundi, he is a kawa, a crow. So he is the lowest in birds, and Guruji is the highest in the birds, so Kagbashundi will now break his ego. So in this way, we are on this path of bhakti, couple of years, and when we do something good, we think we are already there, we develop some ego. But our Srila Gurudev would always tell in his lecture that one time a devotee came to him and he said, Gurudev, I am chanting for 10-15 years, but nothing is happening, I don't feel anything. Then Gurudev looked at him, he said, I'm chanting for 40 years, still nothing happened. So Gurudev, who's most divine, tomorrow is his disappearance day. So Srila Gurudev would always inspire everyone to do chant our harinam, chant our diksha mantra. And he would always say, do not criticize others. This path of bhakti is so very narrow, so steep, but it can give you the highest thing. But there is one thing you should not do, and that is criticizing others, because this bhakti, seed of bhakti, which is now blossoming into a flower, you have to protect it from four sides, but only one thing can break it, that's the mad elephant of criticizing. Then the elephant will come and will break everything. 3 days ago, it was the Divine Disappearance Day of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, and I would like to share with you a story about him. One time, there was a new mandir being established in another place, and Bhaktisiddhanta Saraswati, he sent all the devotees there to arrange everything. And when everything was finished, he was called upon to do the pran pratishtha to install all the deities. So when he came there, he noticed that one brahmachari is missing. So then he asked all the devotees, hey, where is this brahmachari gone? And then some of the devotees said, yes, Gurudev, he was doing something bad. He was doing some badly things, so we sent him away. And then Bhaktisiddhanta Saraswati became very angry. He said, no, I will leave this place right now if this brahmachari is not found. So everybody was in panic. They were searching for another brahmachari, and then they found him in a watch shop, because by profession he was a watchmaker. So his guru bhai, so his god brothers, they came to fetch him. And this watchmaker, so this brahmachari, when he saw his god brothers, he became emotional. And he was asking, oh, why are we here? Then his godbrother said, no, Prabhupada has called for you. He will not install the deities without your presence. So then he was crying and he was thinking, why is he calling for me? I'm just a simple brahmachari. So when they brought him back, Prabhupada said, do you know how much blood, energy, sweat, tears it takes to take one jivatma from Maya Devi and bring him on the path of bhakti? And now you're here, you're thinking, we can send him away. It is very difficult to bring something from the clutches of Maya and bring that person on the path of bhakti. So Srila Gurudev Bhaktisiddhanta Narayana Goswami Maharaj, he would always say that you should not think that when I'm gone, that I'm not there. I'm always with you. I'm always together with you. You should think that I'm walking just beside you. You should act in such a way that you would do if I were next to you. So then Srila Gurudev would always tell that whenever he would leave a European festival, from Italy he went back to India, or from Germany, also in Holland in 2005 he came here for the festival, and he also said to all devotees, don't be weak, chant your Maha Mantra, chant your Gayatri Mantra, please stay together, cooperate together, because this is a very difficult school, because we are here learning how to cooperate together in Golok Vrindavan.
So if you do not cooperate together here, if you do not learn yourself here, then how will you do upstairs in Goloka Vrindavan? And when Srila Gurudev would always tell about the Ramayana, he became very emotional, because when he was a little boy, he knew all these Ram pastimes, the Ramayana by heart. And in the Ramayana it was said that Valmiki Rishi, before he wasn't a Rishi, he was just an ordinary hunter. And Narada Rishi, a sadhu, came, gave him his mercy, and then he became Valmiki Rishi. Ulta nam chipat jagjana Valmiki bhai brahm samana. Valmiki Rishi was chanting not the names of Ram, he was chanting Mara, because he was a hunter. He was killing everybody, all the animals. And Narada Rishi said, okay, please leave this now, chant Ram. But he could not say it. So he was chanting Mara, Mara, Mara. But if you chant Mara, Mara, Mara for a couple of times, then it becomes Ram. Mara, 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 Ram, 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 Ram. So in this way, he was chanting Ram, Nam, and became Valmiki Rishi. So we are also in the same position. We are here on this path of bhakti. We have taken our refuge at the lotus feet of our Gurudev. We are here together with our other devotees. But the thing here is, you should chant, but do not forget the instructions of our Gurudev, our Guru Parampara, because if we forget, then all these efforts will be for nothing. But now we are here with Bhaktivedanta Sridhar Maharaj, and we would like to hear from his lotus mouth, because sadhu can give you the mercy, sadhu sang and harinam, these two is a very powerful combination. Hare Krishna. Vancha kalpatru Krishna. Hare Krishna, even kirtan kar dete hain. Bole Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Rama, Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Hare Rama, Hare Rama,
तस्मै श्री गुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायैस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः पञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमः श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे सर्वप्रथम ಲೀಲಾ ಪ್ರವಿಷ್ಣು ವಿಷ್ಣು ಪಾದಷ್ಟೋತ್ತರ ಶತಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮಾದ ಭಕ್ತಿ ಶ್ರೀರು ಸಿದ್ಧಾಂತಿ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜಿಗೆ ಚರಣ ಕಮಲ ಮೇಲೆ ಅನಂತ ಕೋಟಿ ಸಾಷ್ಟ ದಂಡವತ್ ಪ್ರಣಾಮ ಕೊಡ್ತಾನೆ. ತತ್ಪಶ್ಚಾತ್ ಮರಿ ಶಿಕ್ಷಾ ಗುರುದೇವ್ ಲೀಲಾ ಪ್ರವಿಷ್ಣು ವಿಷ್ಣು ಪಾದಷ್ಟೋತ್ತರ ಶತಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಕ್ತಿ ವೇದಾಂತ ಶ್ರೀಲ ನಾರಾಯಣ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜಿಗೆ ಚರಣ ಸರೋಜ ಮೇ ಶ್ರದ್ಧಾ ಪುಷ್ಪಾಂಜಲಿ ಅರ್ಪಣ ಕೊಡ್ತಾನೆ. उपस्थित वैष्णव वैष्णवी माता पिता भाई बहन सभी को मैं यथाजोग्य प्रणाम करता हूँ. हरे कृष्ण. आज हम लोगों का बहुत अच्छा दिन है. श्री श्यामा प्रिया श्री प्रेम बती दीदी अपना घर में सारे वैष्णवों को बुलाए, घर में उन्होंने यज्ञ भी करवाए और घर में हरि कीर्तन और घर में हरि कथा करा रहे. हम जब जब आते हैं साल में, मैं तो तीन बार आ जाता हूँ. इस बार साल में उन्हें तीन बार आए और उन्होंने तीन बार ही बुला दी. और भी वैष्णव लोग आते हुए ना, दूसरे दूसरे भी समय भी होता होगा ना, होती है कभी कीर्तन कथा. हरे कृष्णा. इसलिए हाँ देखो, जो साधारण व्यक्ति है वो लोग क्या करते हैं, सारी यार दोस्तों को बुलाए. अगर कोई घर में पार्टी हो तो और पता नहीं कितना बोतल तुड़वाएंगे और कितना जानवर को खत्म कर डालेंगे. इसलिए संतों का कहना है भैया, ये सब चीज से जीव को शांति नहीं मिलती. जीव को शांति नहीं मिलती. शांति मिलती है भगवान की कीर्तन और भगवान की भजन में. क्योंकि मंगल भवन अमंगल हरि, भगवान का जो नाम है सारे अमंगल को दूर करने वाले, घर में सारे मंगल को देने वाले. इसलिए अगर पार्टी बनाओ ना, हम हर समय कहीं पार्टी हो ना, हम तैयार बैठे हैं भैया कहाँ पार्टी होगी, चलो पार्टी में. पार्टी में तीन चीज़ होता है. क्या होता है? डांसिंग, सिंगिंग और ईटिंग. पार्टी में यही तीन चीज़ होता है ना. इसलिए कहते भैया सिंगिंग ईटिंग डांसिंग अगर करना तो अगर गाओ ना, भगवान का नाम कीर्तन गाओ ना. नाचो तो भगवान के नाम कीर्तन से नाचो हैं. अरे खाओ तो भगवान के लिए प्रसाद बनाओ, प्रसाद बना करके भगवान की प्रसाद को सेवा करो. इसलिए हर चीज़ को क्या करो, भगवान की भक्ति में परिवर्तन कर लो. फिर तो लाभ ही लाभ है. इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, राम नाम के अंक है सब साधन के सुना, अंक गए कछु हाथ नहीं अंक रहे दस गुना. इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी उदाहरण देते हैं रामचरितमानस में, जैसे एक रखो, एक रख करके सिद्धार्थ में के जीरो दे दो, कितना हो जाएगा? कितना होगा बोलो, कोई बोल नहीं रहे. एक रख करके एक सिद्धार्थ में एक जीरो दे दो, कितना होगा? दस होगा. पहले कितना था? एक. लेकिन एक जीरो देने पर जो एक है झट दस गुण हो गया. और एक जीरो दो कितना होगा? सौ. पहले कितना था? दस. लेकिन एक जीरो देने से देखना ये दस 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 गुण बढ़ रहा है. तब गोस्वामी जी कहते अभी एक को हटा दो, हटा करके जीरो दो, कितना होगा? जीरो. और एक जीरो दो, और एक जीरो दो, और एक जीरो दो, कहते सब जीरो जीरो है. क्योंकि वो वैल्यू एक ही, वैल्यू एक ही है. अगर हमने एक को रख करके अगर हम जीरो देना
फिर तो दस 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 गुण बढ़ते रहेगा। अगर हमने एक को छोड़ दिया और जीरो जीरो दे रहे हो, जीरो जीरो ही है। कहते भैया एक क्या है? कहते एक भगवान की भक्ति है। बोले जीरो क्या है? बोले ये संसार जीरो है, संसार जीरो ही है। क्यों? एक दिन सबको जाना पड़ेगा, संसार छोड़ना पड़ेगा, हैं? सबको छोड़ना पड़ेगा। इसलिए हम एक सीरियल देख रहे थे, उसका अलेक्जेंडर ऑफ ग्रेट, ग्रेट ऑफ अलेक्जेंडर, अब नाम सुने होंगे ना, उन्होंने पूरा विश्व को, उन्होंने सारा विश्व को उसने जय किया है, सारा विश्व को उसने जय किया। लेकिन जब मरते समय वो अपना तीन अनुभूति की बात, लास्ट ख्वाहिश इच्छा, कहते मेरी लास्ट तीन इच्छा है। बोले तीन ख्वाहिश क्या है? बोले मैंने अपना जीवन में अनुभूति किया है, भले ही तुमने ये दुनिया का सब कुछ पैसा तुम जीत लो, हीरे पन्ने जवाहरात सोने चांदी सब कुछ जीत लो, वो कहते हैं मैं मरते समय उसको रास्ता में को बिखार देना। जब मैं लाश ले जाओगे ना, उसको रास्ता में इसको बिखार देना, मतलब है भले ही तुमने जितना दुनिया के इकट्ठे कर लो, मरते समय तुम साथ में कुछ नहीं जाएगा। बोले दूसरी ख्वाहिश क्या है? बोले जितने बड़े से तुम बड़े बन जाओ, लेकिन तुम मृत्यु को जीत नहीं सकते हो, एक दिन तुमको मरना पड़ेगा। भले ही सारा दुनिया को जीत लिया, लेकिन मैंने मृत्यु से कोई जीत नहीं सकते हैं। और तीसरा ख्वाहिश कहते हैं मरते समय जब मेरे लाश को ले जाओ ना, मेरे हाथ को ऐसे रख कर ले जाओ, मेरे हाथ को ऐसे रख लेना। अलग जनर ग्रेट कह रहा है। बोले क्यों? बोले दुनिया को मैं दिखाना चाहता हूँ। कहते आते समय देखना बच्चा तो ऐसे मुट्ठी बंद करके आता है, लेकिन जब जाता है ना, हाथ ऐसे खुला हुआ जाता है, इस संसार से वो कुछ भी नहीं लेकर के जाता है। इसलिए कहते मेरे तीन इच्छाएं, मेरी ये तीन इच्छाओं को आप लोग जरूर पूरी करना है। इसलिए मीरा कहती हैं, लेकिन एक चीज केवल साथ में जाती है, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। जितने भगवान की हम भक्ति करते हैं, केवल वही हमारे साथ में वही जाती है। इसलिए कहते सब कुछ करो, लेकिन एक को साथ में जोड़ करके सब कुछ करो ना, फिर दस गुण बढ़ते रहेगा। अगर एक को अगर प्रभु का भक्ति छोड़ दिया, केवल कमाओ खाओ और मर जाओ, फिर बेकार, सब जीरो ही है, सब जीरो हो जाएगी सबके सब। इसलिए सब कुछ करो, लेकिन भगवान की भक्ति को ले करके करनी चाहिए। इसलिए हमारे से श्यामा प्रिया दीदी, प्रेम दीदी क्या करते हैं, सब भक्त लोगों को घर में बुलाते हैं, घर में हरि कीर्तन होता है, घर में हरि चर्चा होती है, घर में सत्संग होता है, घर में हैं। इसलिए समझो ये जीवन का सबसे सौभाग्य दिन। इसलिए शंकर जी पार्वती को कहते हैं, बोले पार्वती अति हरि कृपा जाबर होई पाप देहि यह संगत सोई। कहते पार्वती जीवन में ये सत्संग भगवान की कथा जीव को कब मिलती है? बोले जब भगवान की किसी जीव को ऊपर में विशेष कृपा हो पार्वती, तभी ये जीवन में ये चीज मिलती है। एक बार हाथ उठा करके बोलो, बोला हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। बोला हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम राम राम। और एक बार जोर करके लाउडली, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम राम हरे हरे कृष्ण। अभी हम लोग कलयुग में जो सबसे बड़ा यज्ञ है, भगवान का नाम यज्ञ है, ये सबसे बड़ा यज्ञ है। इसलिए में बताए यज्ञ संकीर्तन प्राय जयंती ही सुमेधस। जो बुद्धिमान व्यक्ति है कलयुग में हरि नाम रूपी संकीर्तन रूपी यज्ञों के द्वारा वो मेरी भजन करते हैं, मेरी भक्ति करते हैं। इसलिए बोले एक समय कुछ साधु लोग बैठे हुए थे, एक साथ में कुछ साधु लोग बैठे हुए थे, विचार कर रहे थे। बोले बताओ जगत में सबसे बढ़िया जीव कौन सा? एक साधु ने कहा देखो जगत में तो सबसे बढ़िया जो सत्य जो था, क्योंकि उसका नाम ही सत्य है, कोई झूठ बोलता नहीं था, और धर्म चार चरण में धर्म विद्यमान रहता था, और उसी युग को कहते कृत्य, कृत्य युग मतलब सत्य युग में धर्म चार चरण में रहता था,
कोई पाप कर्म करते नहीं थे, इसलिए सबका जीवन कृत कृत हो जाता था। सबके सब जीवन में भगवत प्राप्ति करते थे, इसलिए बोले भैया जगत में सबसे बढ़िया जीव कौन सा, कहते श्री सत्य जीव है। फिर पूछा और किसको क्या कहना है, एक ने कहा मेरे को तो लगता है भैया तृतीया जीव सबसे बढ़िया था। बोले क्यों, बोले तृतीया जीव को कहते कृत, तृतीया जीव को बोले राम राज्य। हम कहते ना भैया राम राज्य में कोई दुखी नहीं रहते थे, आध्यात्मिक आदि दैवी आदि भौतिक किसी तरह का कोई दुख कष्ट नहीं। और भगवान राम का जब राज दरबार लगता था, पशु पक्षी का भाषा भी प्रभु समझते थे। अगर किसका कोई दुख आ करके प्रभु राम को बोलते थे, राम सबका दुख को दूर करते थे। इसलिए हम कहते राम राज्य है, राम राज्य में कोई दुखी नहीं, सबके सब प्रसन्न रहते थे, सबके सब खुश रहते थे। किसने कहा और किसको कुछ बोलना है, बोले हाँ मुझे तो लगता है द्वापर जी सबसे बढ़िया जी। बोले क्यों, बोले द्वापर जी में कौन आए, बोले कृष्णा आए। इसलिए जिसको ब्रह्मा कहते हैं अहो भाग्यम नंद गोप ब्रजो कुसाम जन्मित्र परमानंदम पूर्ण ब्रह्म सनातन। कृष्ण कौन है, ये पूर्ण है, ये ब्रह्म है, ये सनातन है, लेकिन होते हुए भी भगवान पूर्ण है। जिसको ईश्वर परम कृष्ण बोलो सचिदानंद विग्रह, विजय प्रभु सबको पंडित बना दिया। इसलिए कहते कृष्ण कौन है, कहते ये सर्व कारण का कारण कौन है, कहते भगवान कृष्ण है। इसलिए पूर्ण ब्रह्म सोलोगला में परिपूर्ण कृष्ण आए, लेकिन प्रभु परिपूर्ण होकर के भक्तों का भक्ति में प्रभु इतने वशीभूत थे, किसकी सखा बन गए। झूठन खाते थे, मैया जसोदा कान पकड़ती थी, उखल में बांधती थी, अगर कहीं मखन खाए ना मैया बोलते लाला तेने मखन खाए, बोले नहीं मैया, मैया मोरी मैंने मखन खायो, सुन मैया मोरी मैंने मखन खायो, भोर भयो गई अन को पाछे मधुबन मो ए पठायो, सुन मैया मोरी मैंने मखन खायो, सुन मैया मोरी मैंने मखन। इसलिए कृष्ण मैया से डर जाते थे, बोले मैया मैंने मखन नहीं खाई, मैया मेरे को मारना नहीं, कहाँ भगवान है, लेकिन मैया से डरते हैं, हैं? बोले मैया मेरे को मारना नहीं, लठिया फेंक दे मैया, हैं लठिया फेंक दे, कहाँ भगवान हो करके दुनिया की कान पकड़ करके जो उठाते बैठाते हैं, मैया उनको कान पकड़ करके उठाती है बैठाती। इसलिए और गोपियां कभी मान कर ले तो राधा रानी की, कृष्ण राधा रानी मान कर कृष्ण चरण में गिर जाते हैं। इसलिए कहते कृष्ण पूर्ण ब्रह्म है, लेकिन होते हुए भी भक्तों का प्रेम में प्रभु कितने वशीभूत है, इतने वशीभूत तो कोई नहीं हुए, कृष्ण जितने वशीभूत तो होए। इसलिए बोले भैया मेरे को तो लगता है कृष्ण पूर्ण ब्रह्म है, इसलिए द्वापर युग में आए, और जब तक कृष्ण थे तब तक धर्म भी चार चरण में धर्म रहता था। इसलिए सबसे बढ़िया जीव कौन था, बोले कृष्ण है। कहते लता सोपी प्रेम तो भवती, उन्हें लता पताओं को भी प्रेम प्रभु ने दिया है, लता पताओं को। इसलिए सबसे बढ़िया जीव द्वापर, बोले भैया और किसको क्या बोलना है, कौन सा सबसे बढ़िया जीव है। एक साधु बीच में खड़ा हो गया, बोले भैया कलियुग सबसे बढ़िया है, बोले ये कलियुग सबसे बढ़िया, बोले कलियुग बढ़िया, ये कलियुग पाप का युग है, कली मतलब क्या, जहाँ लड़ाई झगड़ा कुछ है ही नहीं, भाई भाई में लड़ाई, बहू बहू में लड़ाई, देश देश में लड़ाई, पड़ोस में लड़ाई, ऑफिस में जाओ लड़ाई, घर में लड़ाई, कहीं भी जाओ लड़ाई, लड़ाई छोड़ कर कर कुछ है ही नहीं है कलियुग। इसलिए उनको कला इति कली, जहाँ केवल लड़ाई झगड़ा शांति, बोले आप बता रहे हो कलियुग सबसे बढ़िया युग कैसे हो गया। बोले देखो जो कलियुग है ना, विशेष करके अभी जिस कलियुग में हम आए हैं, कहते ये कलियुग साधारण कलियुग नहीं,
इसको कहते धन्य कलिजुग। इसका नाम क्या है? क्यों धन्य कलिजुग क्यों है? किस लिए धन्य कलिजुग? कहते इसी कलिजुग में श्री चैतन्य महाप्रभु आए। हर कलिजुग में महाप्रभु नहीं आते, कलिजुग में महाप्रभु नहीं आता, भगवान की कोई दूसरा अवतार आता है। लेकिन इसी कलिजुग में हाँ ब्रह्मा की एक दिन मतलब 1000 चतुर्युग जो बीत जाती है, तब एक बार हर त्रेता में राम नहीं, हर द्वापर में कृष्ण नहीं, हर कलिजुग में महाप्रभु नहीं, इसी युग में आते हैं। इसलिए जिसको श्री है कहते श्री भक्ति मनोहर ठाकुर कहते हैं बोले के जाबिके जाबिरे भाई भाव सिंधु पार धन्य कलिजुगेरा चै धन्य अवतार धन्य अवतार तोरा के जा बिके जाबिरे भाई। इसलिए कहते धन्य कलिजुग चैतन्य अवतार, ये कलिजुग में श्री चैतन्य महाप्रभु आए। इसलिए एकादश स्कंध में बताए कलिजुग में कोई भी जन्म लेना नहीं चाहते। क्यों? ये जुगी कलिजुग लड़ाई झगड़ा का जो कोई जन्म लेना नहीं चाहते। लेकिन लेकिन ये जो कलिजुग में कहते देवता भी जन्म लेना चाहते हैं, सत्य त्रेता द्वापर युग का लोग भी ये कलिजुग में जन्म लेना चाहते। बोले क्यों? बोले महाप्रभु आएंगे जो प्रेम को ब्रह्मा नारद शिव हैं ये लोग जिस प्रेम के लिए कठोर तपस्या की, ब्रह्मा अभी भी तपस्या कर रहे हैं, लक्ष्मी अभी भी तपस्या कर रही है, शंकर जी अभी भी गोपीश्वर बन करके शंकर जी बैठे हुए। बोले क्यों? बोले ब्रज में हमें से राधा रानी की निकुंज की सेवा हमें मिले, लेकिन महाप्रभु आकर के आसानी से वो प्रेम का आसानी से दी लो प्रेम को। लेकिन बोले कुछ करना पड़ेगा इसके लिए, इन लोगों ने इतना कठोर तपस्या की, बोले कुछ भी करना नहीं पड़ेगा। बोले बजाए आकर ताली मन गौरंग बिना नहीं आर हे ना अवतार अब की होए छे हे ना प्रेम पर चार ब्रह्मा वीर चिर वांछित जे प्रेम जगते फैलील धाली कांगले पाया खाइल नाचिया बजाइया कर ताली ए मान गौरवी मानाई आर। इसलिए श्री नरोत्तम दास ठाकुर कहते प्रेमानंद ठाकुर कहते बजाइया करताली, कलिजुग में ज्यादा कोई परिश्रम करने का जरूरत नहीं, केवल हाथ में करताली बजा कर मतलब हाथ ताली मतलब ताली केवल हाथ में ताली बजाते हुए और क्या करो चार नियम को थोड़ा पालन करो, जुआ मत खेलो, किसी तरह का नशीली वस्तु मत लो, पान बीड़ी सिगरेट अफीम गांजा भांग शराब ये सब चीजों को ग्रहण मत किया करो, और अवैध रूप में स्त्री पुरुष पुरुष स्त्री से मत मिलो, और जीव हिंसा मत करो, मांस मछली अंडा प्याज लहसुन पास ये चीज को मत खाया करो, केवल ये चार नियम का पालन करते हुए केवल भगवान की थोड़ा हरि नाम करो। एक बार हाथ उठा कर बोलो बोला हरे कृष्ण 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 हरे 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 एक बार जोर करके बोलो हरे राम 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 हरे। इसलिए भगवान का नाम लो। इसलिए कल हम लोग श्रवण कर रहे थे श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं भगवान की जो नाम लेंगे कैसे लेनी चाहिए। नाम को हम तो करते हैं लेकिन नाम करने पर भी हमें फिर ये फल क्यों नहीं मिल रहा है? हरि नाम करते हैं लेकिन प्रेम नहीं मिलता है। तब विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं पांच नियम को पालन करते हुए अगर हरि नाम करेंगे जरूर ये हरि नाम तुम्हें
भगवत प्राप्ति परम शांति और परम सुख देगा। बोले हरिनाम करने का पहला नियम क्या है? बोले पहला नियम बोले लय। लय मतलब होता है सोना। अब देखना इधर उधर की कहीं बात हो ना कान खड़ा हो जाएगी, किसका निंदा विश्व किसकी चुगली हो निंदा हो, अगर वहां कोई किसकी चुगली करता हो ना यहाँ से पता चलेगा वहां कुछ हो रहा है। अब देखना धीरे धीरे हम जाएंगे धीरे। बोले क्या क्या, क्या बोले आप? मेरे को पता है अमुक व्यक्ति अमुक कर रहा था। अब देखना कान खड़ा हो जाए इधर, किसने बोला मैंने इतना बड़ा भूत देखा था, मैंने 10 हाथ भूत देखा था, मतलब मैंने इतना बड़ा सांप, अरे मैंने भी 20 हाथ सांप देखा है। इसलिए अब देखना इधर उधर की बात होना कान एकदम खड़ा हो जाएगी। लेकिन किसको बोलो भैया बैठ करके थोड़ी सी हरिनाम करो, बैठ करके थोड़ा सा हरिनाम करो, बोले ये नहीं हो पाएगा। और नहीं तो एक माता जी, हम भारत में कथा करते हैं ना, कथा के बाद एक माता जी आई मेरे पास, बोले महाराज जी क्या बताऊं? बोले बताओ क्या चाहते हो? बोले क्या बताऊं? बोले बोलो ना क्या बताना चाहते हो, बोलो क्या बताना चाहते हो। बोले बाबा मैंने सोने के लिए रोज रोज 10-10 गोली लेती लेकिन तब भी मेरे को नींद नहीं आती, लेकिन आप जो कथा में आकर के बैठते हैं और इतना बढ़िया नींद आती है क्या बताओ, 10-10 गोली में भी वो नींद नहीं आती है, लेकिन जब आप कथा सुनाते हो कथा में इतने बढ़िया नींद कथा में आती है। इसलिए आप देखना पिछले कोई एक राजा था, राजा को नींद नहीं आई। अगर आप किसको नींद नहीं आए ना देखना पागल हो जाएगा। अगर अब एक दिन आप मत सो देखना, एक दिन अगर सोना नहीं तो सारा दिन झूमते रहो, शरीर में सारी एनर्जी खत्म हो जाएगी। एक दिन अगर नींद रात को अगर एक रात अगर मत सो, राजा को नींद नहीं आए। अभी राजा बहुत डॉक्टर को बुलाया, दवा दिया, लेकिन कोई नींद नहीं आती। लास्ट में राजा ने अनाउंसमेंट किया अगर मेरे को कोई नींद दिला देखना आधा राज्य में इसको भेजूंगा, आधा राज्य का मालिक बन जाएगा। अभी बड़े बड़े डॉक्टर आए लेकिन जितने दवा दे कोई काम नहीं करे। एक साधु ने कहा बोले बाबा बिना दवा के मैं नींद ला दूंगा। बोले बिना दवा के? इतने बड़े बड़े डॉक्टर फेल हो गए, आप कहते बिना दवा के नींद ला दो? बोले हाँ। बोले क्या करना पड़ेगा? बोले मैं जो बोलता हूँ मेरे साथ में सुना और प्रभु का नाम जप करो और कुछ भी करने का जरूरत नहीं, आपका अपनी आप नींद आ जाएगी। बस बाबा ने कीर्तन करना शुरू की, भगवान की कथा बोलना शुरू की। जो व्यक्ति इतने दिन से जिसकी नींद नहीं आई थी जब भगवान की कीर्तन कथा सुना ना ऐसे उसको गंभीर नींद आई, गंभीर उसको नींद आई, सोया तो पता नहीं कितने दिन तक सोया। जब उसकी नींद खुली बोले बाबा आपने इसे कौन सा दवा दिया जो बिना पैसा की इतना बढ़िया नींद आई, इतना बढ़िया नींद आई। देखो कि जो भगवान की जो नाम और जो भजन कथा है ना इसको पापी सुन नहीं सकते हैं। जैसे गोस्वामी जी थोड़ी से कहते हैं बोले भैया जो पापी है ना भगवान का नाम नहीं कर सकता है, कीर्तन नहीं सुन सकता है। इसलिए नारद जी जब श्री वाल्मीकि पहले दशरथ नगर था उसने बोला बोलो राम, बोलो बोलो राम, लेकिन उसको मुंह से राम ही नहीं निकला। बोले क्यों नहीं निकला? वो पापी था ना। देखना दुनिया का लोग भी सारा दिन बकर बकर बोलते रहेंगे, जी अगर किसी को बोला भैया थोड़ा एक माला जप करो बोले मेरे से होगा ही नहीं, मेरे से नहीं नहीं होगा ही नहीं। एक समय एक हॉस्पिटल में एक माता बड़ी हुई थी, वो लास्ट उम्र था, मरने वाली थी और उसको 3-4 बच्चे थे और उनको समझाया करते थे माता जी वृंदावन ये मथुरा में, बोले माता जी थोड़ा राम राम कृष्ण कृष्ण बोलो। बोले मेरे से इतना बोला नहीं जाता लेकिन दिन भर बात करती, बेटे को देख लेना, बेटी को देख लेना, उसको हर साल में कुछ देते रहे ना। बोले माता जी कोई चिंता मत करो, कोई चिंता मत करो, हम सब देख लेंगे, लेकिन आपकी अंतिम समय तो राम राम कृष्ण कृष्ण राधे राधे बोलो। बोले मेरे से इतना बोला नहीं जाता, देख कितना मेरे से इतना बोला नहीं, इतना सारी बात बता दिया लेकिन बोले राम कृष्ण 2 अक्षर नहीं निकला। लेकिन उसको जो नाती जो पोते थे बड़ा चतुर थे, वो दादी की बोले दादी जी तुम्हारी मुंह से क्या नहीं निकलना चाहता है। वो सोच रहे थे कम से कम बोले कि भैया राम राम राधे राधे नहीं निकलता है। बोले तू जो बुलवाना चाहते ना बोलना, वही नहीं निकल सकता, सब निकल सकती है। बोले भगवान का नाम मुंह से नहीं निकल सकता है। इसलिए भगवान की आप देखना, आप भजन करने हरिनाम करने के लिए बैठो है, हरिनाम करने के लिए बैठो, सबसे पहले जो हरिनाम में जो बात है ये
नींद पहले आ जाती है, इसलिए बोले सबसे पहले हमारा अपना नींद को जितना पड़ेगा, अपना नींद को हमें जितना पड़ेगा सबसे पहले। अब देखना जैसे माला करते हैं ना, माला करते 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 अब देखना जब माला जब किसी तरह से अगर कुछ खत्म हो जाता है ना, फिर माला को लटका देते, प्रणाम करते, भैया आज हो गया, हाँ आज हो गया माला, और सारा दिन उनको मुंह नहीं दिखाना। जब माला जब खत्म, लेकिन दूसरी बात में हमें कोई विरक्ति नहीं आती, लेकिन भगवान की नाम करते समय विरक्ति आती है। इसलिए सबसे पहले बोले भैया भगवान की हरिनाम करने के लिए पहले क्या करो, अपना नींद को पहले जीत लो, अपना नींद को जीत लो। लेकिन ये नींद ऐसे की चीज है, देखो नियम है हरिनाम करने का, नियम है सवेरे उठ करके हरिनाम करनी चाहिए, सबसे बेस्ट है। सवेरे उठ करके हरिनाम करो, हमारे गुरु जी कहते थे सवेरे आप हरिनाम करो थोड़ी सी, आप देखना मन समय का अनुरूप ही जो मन है ना, सवेरे स्वाभाविक रूप में शरीर में सात्विक गुण आते हैं, सात्विक। जब जितने धीरे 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 दिन बढ़ेगा शरीर में रज गुण आता है और रात में तम गुण आती है। इसलिए नियम है क्या करो, जितना दूर हो सके सवेरे सवेरे उठ करके माला लेकर के भजन करो। है देखो कभी कभी माला भजन कैसे करनी चाहिए, माला जप कैसे करनी चाहिए, नियम है एक जगह पर बैठी करके हरिनाम करनी चाहिए। अगर मन नहीं लगता है पर क्या करो, बोले सामने तुलसी का वृक्ष रख दो। इसलिए महाप्रभु जब हरिनाम करते थे सामने तुलसी वृक्ष रख करके महाप्रभु हरिनाम करते थे। अगर मन कभी इधर उधर भटकता है, तुलसी कौन है, सख्यात लक्ष्मी कृष्ण भक्ति प्रद देवी सत्यवती नमो नमः, कृष्ण भक्ति देने वाली ये तुलसी वृक्ष, और तुलसी वृक्ष में भगवान की निवास है। इसलिए गुरु जी कहते थे महाप्रभु क्या करते थे, तुलसी वृक्ष रख करके उसको सामने हरिनाम करते थे, उसको सामने हरिनाम करते थे। और एक चीज है, जो रात को जो खाना है ना, थोड़ी सी जल्दी भोजन करनी चाहिए। जितने जल्दी आप भोजन करेंगे फिर उतना जल्दी सवेरे नींद खुलेगी। अगर बहुत रात को अगर भोजन करेंगे फिर तो सवेरे तो नींद खुलना बड़ा कठिन है। इसलिए कोशिश करनी चाहिए जितने जल्दी हो दिन का भोजन कर लेनी चाहिए, दिन का भोजन जितने जल्दी कर लेनी चाहिए। और ये शरीर के लिए देखो ये 6 घंटा नींद की जरूरत है, ये 6 घंटा शरीर के लिए नींद चाहिए। अगर आप 6 घंटा रात को सही सही नींद नहीं सोओगे ना, आप देखना सवेरे उठ करके हरिनाम नहीं कर सकते, थोड़ी सी हरिनाम करते शरीर झट नींद आ जाएगी। क्यों, अभी हम बद्ध जीव है, लेकिन जब इससे ऊपर हो जाएंगे फिर तो कोई बात नहीं, इसको ऊपर हो जाए तो कोई बात नहीं। फिर तो जैसे हमारे गोस्वामी लोग 24 घंटा में 24 घंटा हरिनाम करते थे, लेकिन कभी एक आधा घंटा कभी सो भी गए ना, उसमें भी भगवान की लीलाओं को दर्शन करते थे, उसमें भी प्रभु का लीला दर्शन होता था। इसलिए नियम है ऐसे नहीं रात को 1-2 बजे तक मूवी देखे और देख करके सोए और सवेरे 8-9 बजे उठे, मुंह किसी तरह से धोए, धोकर खाना खाना खाकर बस अपना काम में चले गए, नहीं ऐसे नहीं करनी चाहिए। इसलिए अगर हमें भगवत प्राप्ति करना है, भगवत प्राप्ति करना है और जीवन में परम शांति को पाना, तो क्या करनी चाहिए, जल्दी रात को जल्दी जल्दी भोजन करके और जितने जल्दी हो सके जितना जल्दी हमें सो जानी चाहिए, सो करके फिर तो सवेरे उठ करके भजन करनी चाहिए। सवेरे देखना एक माला भी सवेरे करोगे और इतने शांति मिलेगा, इतने शांति मिलेगा मन को, हैं इतने शांति मिलेगा। हमारे गुरु जी कहते थे 1 घंटा सवेरे अगर हरिनाम करोगे ना, 1 घंटा बैठ कर हरिनाम करो, उसमें जो तुम्हें मन जैसे लगेगी, जिसमें चैन मिलेगी, देखना सारा दिन अगर माला भी करो ना, सारा दिन भी माला करो, वो सारा दिन का भजन सवेरे 1 घंटा भजन को साथ में बराबर नहीं होगा, क्योंकि सवेरे सवेरे शरीर में सात्विक गुण अपने आप सात्विक गुण प्रकट होता है, भजन करने की भावना अपने आप। इसलिए प्रभुपाद भक्ति विनोद ठाकुर सो जाते थे 8 बजे और उठते थे 12 बजे, सवेरे सोते थे शाम को 8 बजे सोते थे, उठते थे 12 बजे करके उठ जाते थे, और उठ कर क्या करते थे, रात भर हरिनाम करते थे और सारे ग्रंथ लिखते थे। और हमारे श्री भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज वो क्या करते थे, जितना जल्दी हो हैं
प्रसाद पाकर सो जाते हैं, ढाई तीन बजे उठ जाते थे और बैठ करके हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे नाम करते थे, कोशिश करते 8-9 बजे के अंदर में जैसे 100,000 नाम ऐसे पूरी हो, 100,000 नाम पूरी करके फिर गुरुजी फिर नाश्ता करते, इसलिए पहला जो कहते हरिनाम करने का पहला जो नंबर है लय, लय मतलब नींद से दूर होनी चाहिए, हरिनाम करते समय क्या नहीं सुनी चाहिए, और हरिनाम करते समय ऐसे नहीं नियम है हरिनाम करने का ऐसे घूम घूम कर हरिनाम कर रहे नहीं, ये नियम नहीं, नियम है एक जगह पर बैठ करके हरिनाम करो, एक जगह पर बैठ करके हरिनाम करोगे तो बढ़िया, ये नियम है। जो दूसरी है विक्षेप, बोले विक्षेप मतलब क्या है, आप देखना आप भजन करने के लिए बैठो दूसरे चीज में तो मन लगता है, लेकिन भजन के लिए बैठो ये माला अभी तक खत्म नहीं हो रहा, रोटी खत्म हो रही, रोटी ठंडा होते जा रही है, आप देखना आप भजन करने के लिए बैठो मन में इतनी चंचलता आती है ये माला कब खत्म होगा, ये माला अभी तक खत्म नहीं हो रही है, कोई काम नहीं हम बैठ करके चैन से भजन कर सकते हैं, लेकिन कभी कभी भजन में मन ही नहीं लगता है, बैठते ही मन में खिलबिल मच जाती है, बोले कब तक बैठ रहेंगे, हाँ कब तक बैठ रहेंगे, कहते नहीं भजन भजन करने के लिए धीरे धीरे भागवत में बताया जिता सनम, ये सबसे पहले बताया जिता सनम मतलब पहले आसन को जीतो, आसन जीतो मतलब एक जगह में बैठ करके कोशिश करो धीरे धीरे हरिनाम करने के, धीरे धीरे मन को धीरे धीरे, जैसे मिश्री तो मीठा है लेकिन अभी हम कड़वा लगती, बोले क्यों, बोले अभी हम पिलिया की बीमारी हो गई, जंडिस का बीमारी हो गया है, ये अनर्थ पाप का अनर्थ हमारी हृदय में, इसलिए हरिनाम मन में हरिनाम करने मन नहीं लगता, इसलिए क्या करो एक जगह पर बैठ करके कोशिश करनी चाहिए, मन को लगा करके एक जगह पर बैठ करके धीरे धीरे एक माला पहले करो, दो माला पहले करो, अब देखना फिर इतने आनंद लग जाएगा, फिर सोचोगे भैया कब थोड़ा समय हो बैठ करके भगवान नाम का जप कर, क्यों इसमें जो हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, कहते तो उसमें तीन नाम है, पहला हरे साधारण रूप में हरे मतलब क्या है, हमारे दुख कष्ट को जो हर ले, भगवान का नाम हरी, हरी मतलब क्या हमारे दुख कष्ट को जो हर ले, कृष्ण मतलब क्या, क्री मतलब होता है हमारा मन बड़ा चंचल इधर उधर भटकता है, क्री मतलब होता है ये चंचल मन को जो खींच करके ले आए, और स्ना मतलब होता है आनंद दे, जो चंचल मन को भटकने नहीं दे और आनंद दे, बोले राम मतलब सभी का हृदय में जो रमण करते हैं और जीवन में हमें जो आराम देते हैं, इसलिए इसमें तीन नाम है, ये तीन नाम है, ये तीन फल देगा, पहला क्या देगा सारे दुखों कष्ट घर देगा, दूसरा लाभ क्या जो चंचल मन इधर उधर भटकता है भटकने नहीं देगा और आनंद देगा, और तीसरा है जो हृदय में रमण करते सब जीवन में आराम प्रदान करते, हरिनाम करने से तीन चीज आपको प्राप्ति होगी, इसलिए आप देखना कुछ कुछ लोग गुरु जी से हरिनाम लेते हैं लेकिन ये माला लेकर के ना कुछ दिन बाद माला जहाँ के था लटक रहा है, माला लटक रहा है तो माला बोले माला कहाँ है, मतलब पता नहीं माला कहाँ पता नहीं कहाँ, और कभी कभी कहते गुरुजी उसने माला लिए अभी तो कुछ हो नहीं रहा है, बोले गुरुजी और कोई मंत्र है आपके पास में, गुरुदेव और कोई मंत्र है आपके पास में नहीं, इसलिए गुरुदेव ने जो भगवान का नाम दिया है वो तो स्वयं ठाकुर जी का दिया, भगवान को स्वयं दिया, इसलिए नियम है एक दिन अगर हम माला नहीं जप करें ना एक दिन ठाकुर जी पूरा भूखे रह गए, खाना नहीं खाए, सोए नहीं, ठाकुर जी स्नान नहीं किए, ठाकुर जी भूखे रह गए सारा दिन, इसलिए माला रूप में कौन हमारा पास में आए सख्यात भगवान कृष्ण, गुरुदेव हमें माला नहीं दिया, गुरुदेव हमें भगवान कृष्ण हमें गुरुदेव दिया है, इसलिए महाप्रभु बोले यहाँ जप किया सबे करिया निर्बंध, ये हरिनाम को नियम करके, हरिनाम को नियम करके आज इतने जरूर माला करेंगे, और सवेर तो ऐसे करना नहीं कुछ माला करके भोजन करें, जब तो कुछ अगर फिक्स रख सकते हो अच्छी बात है,
इतने माला करके जैसे गुरुदेव एक लाख माला जब तक नहीं करते थे तब तक भोजन नहीं करते थे। गुरुदेव नियम था एक लाख माला करके भोजन करेंगे। अगर हम एक लाख नाम माला नहीं कर सकते लेकिन कुछ नियम रखो कम से कम इतने माला करके हम प्रसाद तभी पाएंगे, इतने माला करके प्रसाद पाएंगे। क्योंकि महाप्रभु कहते हैं यह जप किया सब करिया निर्बंध, इसको नियम करके अगर करेंगे ना ये माला जरूर हमें कुछ देगा। ये माला भले ही दुनिया की कोई बिजनेस फेल हो जाए लेकिन ये बिजनेस में अभी तक कोई फेल नहीं हुई, इसलिए मीरा कहती हैं दिन दिन बढ़त सवायो पायो जी मैंने राम रतन धन पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। इसलिए मीरा कहती है ये जो बिजनेस है ना अभी तक ये बिजनेस में कोई फेल ही नहीं हुई, इसमें कोई फेल मीरा तुलसीदास हनुमान कोई ध्रुव प्रहलाद कोई फेल हुए, सबके सब सक्सेसफुल हुए। दुनिया के बिजनेस में भले ही फेल हो सकते हो लेकिन ये बिजनेस में कभी तुम फेल हो गए नहीं, जरूर इसमें तुम सार्थकता होगे सक्सेसफुल बनोगे। इसलिए पहले मैं बोलता ना इसी दुनिया का अभी का जो लड़का लड़कियां जो यंग स्टार करके क्या कहते हैं हम तो बॉलीवुड में हीरो हीरोइन बनेंगे, हम हानि का बहुत बड़ा सपना हम तो बॉलीवुड में हीरो हीरोइन बनेंगे। आप लोग ने श्रीदेवी का नाम सुने होंगे, इंडिया की एक श्रीदेवी नाम सुने हो, बहुत फेमस वो थी हीरोइन, बहुत फेमस हीरोइन थी। कुछ दिन पहले उसकी डेथ हो गई बाथरूम में ही पड़कर, बाथरूम में मर गई पड़कर, हैं बाथरूम में ही खत्म हो गई। लेकिन इनका अमिताभ बच्चन का नाम सुने होंगे, सुने होंगे शाहरुख खान का नाम सुने होंगे। इसलिए कहती जितने बड़े बड़े हीरो है ना कुछ दिन बाद में इनका नाम सब खत्म हो जाएगी। पहले 10-20 साल पहले जो हीरो हीरोइन थे अभी दुनिया में कोई नाम ले रहा है, कोई हीरो का नाम क्या ले रहा है, कोई हीरो हीरोइन का नाम नहीं लेते हैं, 10-20 साल में इनका नाम खत्म हो जाती है। लेकिन हनुमान कितना साल पहले सत्यता युग में लाख करोड़ साल पहले आए, देखो अभी भी हनुमान की पूजा घर घर में हो रही है। तुलसीदास का नाम लेते हैं मीरा बाई ध्रुव, इनका नाम कभी दुनिया से मिटेगा नहीं। इसलिए हीरो बनना है ना भगवान की भक्त बन करके एक बार हीरो बन जाओ फिर तो आपका नाम चिरकाल के लिए जगत में अमर हो जाएगा, तुम्हारी नाम दुनिया से कभी मिटेगी नहीं है। इसलिए दूसरा जो नियम है कहते विक्षेप, विक्षेप का मतलब होता है भजन करने के लिए एक जगह पर बैठ करके धीरे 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 आदत बनानी चाहिए, एक जगह पर बैठ करके हम कैसे हरिनाम करें। कुछ कुछ लोग कहते ना इतना दिन हरिनाम क्या कुछ मिला ही नहीं, इतना दिन हरिनाम क्या कुछ मिला ही, बिल्कुल भी हो ही नहीं सकता है। अगर सच हृदय से अगर हम हरिनाम करेंगे पुकार पुकार करके है जरूर कुछ मिलेगा है। अभी तक ये बिजनेस में कोई फेल नहीं हुआ, सब सक्सेसफुल हुए हैं, इसलिए अपराध को छोड़ करके हम हरिनाम ग्रहण करनी चाहिए, ठीक है ना। इसलिए लाए विखेप अप्रतिपति कसाई और रसास्वाद कहते, और तीन रह गया हम कल, ये तीन विषय हम कल हम सुनेंगे ये तीन क्या चीज है, है? इसलिए पहला लय, लय मतलब भगवान की कथा आप हरिनाम करते समय नहीं सोनी चाहिए, चंगा हो करके अगर बैठ करके कर रहे हैं अगर नींद आ रही है फिर खड़े हो जाओ, खड़े होकर के थोड़ा चल फिर करके हरिनाम करो, क्योंकि कलयुग केवल नाम आधारा सुमरी सुमरी नर उतर ही पा रहा। इसलिए कलयुग में और कोई साधन की जरूरत नहीं, केवल भगवान के नाम ही ऐसे के साधन है जिसको द्वारा जीव भगवत प्राप्ति कर लेगा। एक समय प्रभुपाद का समय पे एक समय क्या हुआ, एक व्यक्ति सारा दिन माला लेकर हरिनाम करता था, सारा दिन माला लेकर हरिनाम करता था। किसने शिकायत कर दिया, बोले महाराज गुरुदेव ये कोई सेवा भाव करता नहीं, ये दिन भर माला लेकर के बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम ये दिन रात बोलो हरिनाम करता है और ये सेवा नहीं करता दिन भर हरिनाम करता है। तब प्रभुपाद कहते देखो उसको साधारण मत समझो, अब किसी व्यक्ति को जा करके बोलो तुमको कुछ भी करने का जरूरत नहीं, केवल मंदिर में आओ बैठो और सारा दिन तुम माला लेकर बैठो और तुमको खाना पीना सब कुछ मिलेगा और तुमको कुछ भी करने का जरूरत नहीं, केवल इतना बोलो सारा दिन हरिनाम कर बैठो और तुमको खाना पीना सोना सब कुछ मिलेगा, कुछ करवाओ तो किसी को द्वारा
बोले कुछ लोग बोले बोले बढ़िया अच्छी बात है, कुछ काम धाम करना नहीं पड़ेगा, तो माला लेकर बैठो और हरिनाम करो खाना। कोई एक दिन रखा, कोई बहुत कष्ट से दो दिन, और तीन दिन में सब काम भाग गए। इसका मतलब है जो भगवान का जो नाम है ना, कहते करोड़ों करोड़ों जन्मों का पुण्य उदय होने पर तब भी किसकी जीवा से भगवान की नाम निकलता है, साधारण भाग्य से मुंह से भगवान के नाम नहीं निकलता है। और भगवत नाम से ही हमारी कल्याण उद्धार, नाम से ही प्रेम, नाम से ही हम भगवत दर्शन प्रभु का नाम के द्वारा होगा, ठीक है ना। इसलिए हरि नाम को नियमित पूर्वक हरि नाम करो, इसी से ही हमारी, अब देखना जीवन में जो कुछ करना कर लो, लेकिन यहाँ पर तो अलग कोई व्यवस्था, लेकिन भारत में जब कोई व्यक्ति शरीर छोड़ता है ना, तो उसको चार व्यक्ति ले जाते हैं, सूर्य नाम में होता होगा आपका सूर्य नाम, इसलिए चार व्यक्ति कंधे पर ले जाते हैं। अब बोलते बोलते क्या ले जाएंगे, राम नाम सत्य है, गोपाल नाम सत्य है, सत्य बोल गत्य है, सब कोई बात झूठा है, यही बोलते बोलते ले जाते हैं, यही ना। लास्ट में तो यही बोलेंगे, बेटा जितने प्रभु का नाम लिया केवल वही जा रहा है, इसकी सिवाय तुमने जो कुछ किया सब यही छोड़ करके, सबके सब यही छोड़ कर जा रहे हो। इसलिए जीवन रहते रहते क्या करो, बोले हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम राम राम, ठीक है। और सबके सब जो माला झोली है ना अपना पास में रखा, जैसे आप ट्रेन में जा रहे हो, ट्रेन में जा रहे हो तो समय की क्यों बर्बाद करेंगे, ट्राम में ट्रेन में बैठ करके भगवान की माला जप करते करते चलो, क्योंकि जो मानव शरीर का जो श्वास है ना, जैसे मानो बहुत अरब खरबपति डॉक्टर ने बोल दिया इसका अंतिम श्वास है, ये इसका अंतिम श्वास, अगर कोई बोले हम तुम्हें चार कोहिनूर हीरे देता हूँ इसका और चार श्वास ले आओ, कोई चार श्वास ला सकता है, कोई उसका चार श्वास नहीं दे सकता है। लेकिन ये हर श्वास की सार्थकता तभी जब हमारे श्वास श्वास में भगवान की नाम निकले, तब भी ये जीवन का सार्थकता। इसलिए माला को कभी छोड़ना नहीं, ठीक है ना, एक ही कांट बांध कर रखो, हम कहीं भी जाएंगे ये माला को हम साथ में, माला भले हीरो कभी भूल जाओ साथ में लेना, लेकिन ये माला कभी भूलना नहीं, क्योंकि माला ही हमारे साथ में अंतिम समय में यही हमारी काम में आने वाली है। इसलिए ठीक है ना, माला को हर समय अपना, कहीं भी जाओ ये माला को साथ में लेकर के जाओ। जो पुरुष से मिला जा रहे हो, ट्रेन में बैठे हो, कहीं जा रहे हो गाड़ी में, बस भगवान के नाम जप करते करते जाओ, ठीक है। बोलो हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। थोड़े समय खड़े होकर कृष्ण करेंगे, हरे कृष्ण हाँ।